Vidya Vihar Residential School, Parora, Purnia. The number one residential school of Bihar. We invite you to our integrated CBSE Plus 2 program in science with mathematics, science with biology, arts and commerce with advanced classes for GE, NET, QET or CPT. For details, visit on www.bvrs.org or reach us on our helpline 844-844-8720. It's not an official announcement or program. It's a very casual conversation between you and me. I said you're fortunate. But have you ever asked your granny the days of those 5 days, the most difficult days? They had to lead a life of untouchable. Do you know that? Hardly. And see, what a long journey we have covered, and now we don't hesitate. But the time has come. We have to shed our hesitation, make our working place, school, home, a very comfortable place wherein those 5 days are not horrible days, scary days, dreadful days. Got it? The world is trying to bring smile on the faces of girls, women, ladies, trying to brush aside the feelings which we have. Sorry for interruption. The important personalities of today's program, the key persons of today's program have arrived. And before I begin the introduction, I request the students to receive them with bouquet and tilak. Gynike. It's Dr. Anuradha, Secretary Gynike. And it's Prerna Jha, dermatologist. And a very important personality for us. We will reveal it later. It's Prerna Jha receiving the bouquet. That will in due course of time. Stuti Shubhayam Aarogyam Dhana Sambharah Shatru Buddhi Vinashaya Deepa Jyotir Namostute Shubham Karotu Kalyanam Aarogyam Dhana Sambharah Shatru Buddhi Vinashaya Deepa Jyotir Namostute Swagata. Thank you, dignitaries. Prerna Jha, Dr. Prerna Jha, dermatologist. If I begin with the president of Gynae, she needs no introduction. I don't remember a single day, a single patient who have not heard her name. Let's take the adjoining district, Katihar, adjoining areas, Saharsa. Let us talk about Forbesganj.
Let's talk about all those adjoining places. Who doesn't know her name? And as the very word doctor has been attached to her degree, the other name of doctor, we say God. But yes, doctors are really God, but they play the vital role of social service, giving something to the society. If I start taking the names of the adjoining towns and cities, I'll perhaps run out of words. There is only one name. If you have any problem, why haven't you gone to Vibhacha's nursing home? That's the question. Anyway, when I talk about Dr. Shakuntala ji, Anuradha ji, pardon, her charming personality is a clear indication of her dignified work and her area of work where she has been relentlessly contributing. And I'm coming to my sweetest and dearest Prerna, Dr. Prerna Jha. I was saying that I'll tell something about her. And that's very close to us, very adorable, admirable, lovable. And she is in fact the daughter-in-law of Vidya Vihar. She is the wife, better half of Dr. Santanu Shubham, whom we have taught. So I request everybody to welcome all the dignitaries by clapping in Vidya Vihar style. Clap goes. Thank you. If I take much of your time, it would sound meaningless. But I can't restrain myself from saying that what a wonderful work the world have taken up. I was talking to you people regarding those days. We have covered a long journey of days of clothes, and then coming to the days of sanitary napkins. We have suffered the brunt of being treated as untouchable for 5 days. So the need of the hour is to be aware about the hygienic way of living and make the environment congenial, conducive for the women, girls, ladies, wherever they are. Thank you, ma'am. And today, we have right person for the right purpose on the right occasion to share her views with us. Ma'am, please, I request Vibha ma'am, aap aaiye aur sambodhan kijiye. Ma'am, please. Sabhi bachon ko bahut zyada pyar aur welcome. मेरा स्पीच सुनने के लिए ये मेरा शुभ अवसर है कि मुझे यहाँ बुलाया गया आप लोग के समक्ष कुछ भाषण देने के लिए. थोड़ी बहुत जानकारी आप लोग को भी होनी चाहिए. हम लोग तो पहले ही कुछ कुछ बताने के लिए आप लोग के लिए बैठे हुए हैं. आज हम लोग का मासिक धर्म स्वच्छता दिवस है. 28 मई को हर मासिक धर्म स्वच्छता दिवस मनाने जाते हैं हम लोग. इसके लिए जान लेना ज़रूरी है कि इस खास दिवस की शुरुआत क्यों हुई और कैसे हुई. मासिक दिवस स्वच्छता अभियान यानी मेंस्ट्रुअल हेल्थ डिजीज को मनाने की शुरुआत वर्ष 2014 में हुई. इसके लिए मई का महीना चुनना भी पीछे खास वजह है. मई का वर्ष पांचवा महीना है. मई वर्ष का पांचवा महीना है और महिलाएं हर महीने मासिक धर्म के दौरान औसतन 5 दिन ब्लीड करती है. पहली बार 2012 में सार्वजनिक स्वास्थ्य अभियान में शामिल कुछ समूहों ने मासिक धर्म स्वच्छता की समस्या पर सभी का ध्यान आकर्षित करने के लिए कोशिश की थी. अगले वर्ष 2013 में वॉश यूनाइटेड ने एक पहल की और मासिक धर्म स्वच्छता के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए कैप्शन दिया मे मेंस्ट्रुअल वेगेंजिया के साथ 28 दिवसीय सोशल मीडिया अभियान चलाया. 28 दिन की अवधि तय करने के पीछे यही कारण है. सामान्यतः महिलाओं को पीरियड 28 दिन का होता है
अभियान सफल होने और दुनिया के सभी कोनों में सकारात्मक प्रतिक्रिया मिलने के कारण जर्मनी के गैर सरकारी संगठन वॉश यूनाइटेड ने मासिक धर्म के लिए एक वैश्विक जागरूकता दिवस बनाने का निर्णय लिया और 2014 से 28 मई से मासिक धर्म स्वच्छता दिवस विश्व स्तर पर मनाया जाने लगा। वॉश यूनाइटेड के अलावा उसके 145 साझेदार भी इसमें अभियान में हिस्सा लेने लगे। मासिक धर्म एक प्राकृतिक शारीरिक प्रक्रिया है, ना कि कोई बीमारी, जैसा कि आप सभी लोग सोचते हैं। हर महीने होने वाली एक ऐसी प्रक्रिया है जो हर महिला को शरीर को गर्भाधारण करने के लिए तैयार करती है। मासिक धर्म के दौरान एक महिला के गर्भ से गर्भाशय से रक्त और अन्य सामग्री वजाइना के माध्यम से बाहर स्रवित होता है। हम लोग बोलते हैं मेडिकल टर्म इट इज़ अ क्राई ऑफ यूट्रस, क्योंकि उसके पहले यूट्रस के लिए एक्चुअली अंडा तैयार होता है कि बच्चा आएगा उस पर। जब यूट्रस पे बच्चा नहीं आता तो यूट्रस का जो लाइनिंग थिकनिंग होता है उससे वो पीरियड्स के रूप में निकल जाता है। इट इज़ अ क्राई ऑफ यूट्रस। हर महीने तीन से पाँच दिन तक जारी रहने वाली यह प्रक्रिया पुबर्टी मतलब 10 से 15 वर्ष से शुरू होकर 40-50 ईयर्स तक में चलती है। अब भी हमारे समाज में इस प्राकृतिक शारीरिक प्रक्रिया को कलंक और वर्जनाओं की दृष्टि से देखा जाता है। इसमें धर्म मासिक धर्म पर संकोच और शर्म की नई जागरूकता की जरूरत। इस विषय पर महिलाओं में भी शर्म और संकोच मौजूद है। अपने स्त्री होने पर शर्म महसूस करना जैसे इस प्रक्रिया का दूसरा प्रतीक बन गया है। इसके अलावा अन्य सारी परेशानियां भी महिलाओं को इस दौरान दिक्कतों में शामिल होती है। पेट में ऐंठन, दर्द, मूड स्विंग ऐसी परेशानियां हैं जिन्हें ज़्यादातर महिलाएं मासिक धर्म के दौरान परेशान रहती हैं। जबकि आज भी मासिक धर्म पर स्वच्छता का अभाव देखने को मिलता है, जिसकी वजह से कई तरह के संक्रमण का खतरा बना रहता है। मासिक धर्म स्वच्छता बनाए रखने के लिए आपको सुनिश्चित करना है आप कम से कम हर रोज हर 6 घंटे के बाद अपना पैड बदलें। अपने लंबे समय तक एक सैनिटरी पैड लगाए रखती है ये ठीक नहीं है। आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होने पेशाब के रास्ते में कुछ इन्फेक्शन हो जाएगा। इसके अलावा पैड की जगह सूती कपड़े का उपयोग नहीं होना चाहिए, उससे स्वच्छता के लिहाज से वो ठीक नहीं है। हमेशा सैनिटरी नैपकिन, टेम्पो या एक मेंस्ट्रुअल कप आता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पीरियड के दौरान अपने वजाइना को आप थोड़े में गुनगुने पानी में साफ रखें, धोने के बाद ड्राई करके सुखाना ना भूलें। यहाँ पर बदबू और संक्रमण होने का खतरा रहता है। मासिक धर्म के दौरान नियमित स्नान करें, हो सके तो रात में भी स्नान करें। इस पीरियड से होने वाली क्रैम्प्स, मूड स्विंग से भी छुटकारा मिल जाता है। इसके साथ अपने इस्तेमाल किए हुए सैनिटरी पैड का उचित निस्तारण भी बहुत ज़रूरी है, अन्यथा वो संक्रमण फैला सकते हैं। यूज़ किए हुए सैनिटरी पैड को अच्छी तरह से पहले वॉश करके उसके बाद रैप करके ही आप डस्टबिन में डालें, भूल कभी उसे फ्लश में ना डालें। पीरियड्स में सफाई नहीं करने से क्या क्या नुकसान हो सकता है? एक तो कहते हैं ईस्ट इन्फेक्शन है या आम समस्या है, वजाइनल एरिया का पीएच बदल जाता है, वजाइनल फ्लोरा में हेल्दी बैक्टीरिया मर जाते हैं और अनहेल्दी बैक्टीरिया बढ़ जाते हैं। सेकेंड है आपका यूरोजेनाइटल इन्फेक्शन मतलब पेशाब के रास्ते में इन्फेक्शन। हाइजीन के सही ध्यान ना रखने पर यह जोखिम संक्रमणों से जटिलता से जुड़ा हुआ है। इसे पेशाब के रास्ते में और बच्चेदानी के रास्ते में इन्फेक्शन हो सकता है, यह नज़रअंदाज करने पर गंभीर हो सकता है। एक और हम लोग का यूटीआई इन्फेक्शन में एक बात है जो बहुत छोटी सी बात है, लेकिन अगर आप सफाई करते हैं बाथरूम लैट्रिन आने के बाद तो आप पीछे से आगे ना धोएं। सफाई उससे पीछे से आगे धोने पर इन्फेक्शन पेशाब के रास्ते में आ जाता है, इसीलिए आगे से पीछे धोएं। सेकेंड फोर्थ है फंगल इन्फेक्शन। खराब वजाइनल हेल्थ की बात आती है तो कई महिलाओं को फंगल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हम लोग को देखने को मिलता है। सैनिटरी नैपकिन, टेम्पो ना बदलना या गंदे सैनिटरी नैपकिन या गंदा कपड़ा का उपयोग करने से फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। इसमें योनि में खुजलाहट, जलन, सफ़ेद स्राव, संक्रमण और सूजन हो जाता है। एक सर्वाइकल कैंसर की भी बात आती है, हालांकि ये बहुत दूर की बात है, लेकिन सर्वाइकल कैंसर भी हाइजीन से थोड़ा बहुत जुटा हुआ है। अगर बार बार आपको यूट्रस में इन्फेक्शन होता है तो हर लोग को कैंसर का रूप ले लेता है।
हर साल हजारों महिलाएं यूट्रस कैंसर, सर्वाइकल कैंसर से मौत हो जा सकती है। इसके लिए और भी अन्य कारण हैं, लेकिन एक छोटा सा कारण ये भी है कि आप अपने योनि को सफाई नहीं रखते हैं। पीरियड की साफ सफाई ना रखने से इन्फेक्शन और कई सारी संक्रामक बीमारियों का कारण बन सकता है, इसीलिए उस पर भी ध्यान रखना पड़ेगा। ये यूट्रस का मॉडल है, साइड में आप देख रहे हैं, इसमें नहीं आ रहा है, ओ इसमें साइड तो नहीं दिखा रहे यार, छोड़िए एक नहीं, ओके आई थॉट कि हाँ ये जो है ये बीच में आपका सर यूट्रस से नीचे वाला पोर्शन जो विजाइनल वॉल लिखा हुआ है, दैट इज ओनली द आउटसाइड ऑफ द बॉडी, बाकी सारा आपका बॉडी के अंदर रहता है। तो ये जो कैंसरस टिश्यू जहाँ लिखा हुआ है वो इन्फेक्शन का सबसे बड़ा सोर्स होता है, जो कि विजाइना से जाता है। और आप थोड़ा सा इमेजिन करें, ये नीचे से ऊपर जा रहा है और ऊपर में पतला जो लाइनिंग वो ट्यूब है उसमें अगर इन्फेक्शन चला जाएगा तो फिर आपको ट्यूब ब्लॉक हो जाएगा, तो बच्चा होने में भी प्रॉब्लम होता है। इसीलिए इस सब का ख्याल बचपन से ही रखना पड़ता है। कुछ इन्फेक्शंस भी होते हैं स्किन में, जो कि वजाइनल एरिया में रैसेस हो जाते हैं, पैड्स के सिंथेटिक विंग्स के कारण एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं, दाने, रैसेस, खुजली, रेडनेस, फिर ब्लिस्टर्स वगैरह हो जाते हैं। सब वजाइनल एरिया की साफ सफाई से जुड़ी कमियों, बीमारी के अलावे कुछ रोज वाली समस्याएं भी पैदा हो जाती हैं। इसलिए गीला कपड़ा या पैड इस्तेमाल करने से फफोले पैदा हो सकते हैं, उसमें सूजन का कारण बन सकता है। उसमें क्यों कंटिन्यू करिएगा, एक टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम आता है, लेकिन इट्स नॉट सो रेयर, इट्स नॉट वेरी कॉमन, इट्स वेरी रेयर। लेकिन इसमें आप लगातार अगर टेम्पोन वगैरह यूज करते हैं तो इस दौरान गंदगी बच्चेदानी तक पहुंच जाता है और खून में मिल जाता है और पेशेंट का बीपी कम होने लगता है और शॉक में पेशेंट जा सकता है। नेक्स्ट, आपका वजाइनल एरिया का पीएच अगर खराब हो जाता है तो ये बार बार हाइजीन से जुड़ी गलतियां करते हैं, तो पैंटी वजाइनल एरिया को अगर गीला रखते हैं तो पीएच खराब हो जाता है, उसके चलते बार बार इन्फेक्शन का वो सोर्स हो जाता है। प्रेगनेंसी और इनफर्टिलिटी से जुड़ी समस्याएं भी आपके पीएच को, ये पीएच खराब होने से आपको, जैसा कि हमने उसमें बताया था कि अगर ऊपर चला जाता है इन्फेक्शन तो आपको प्रेगनेंसी में रुकावट करेगा और यूटीआई वगैरह पेशाब के रास्ते में आपको इन्फेक्शन पड़ेगा। उस समय जो कैंसर का फोटो दिखाता उस जगह में पैपिलोमावायरस एचपीवी वायरस होता है, जो कि फ्यूचर के लिए अच्छा नहीं होता है। इस स्टेज में आप लोग और बताते हैं, आजकल सर्वाइकल कैंसर के लिए 12 से 14 वर्ष की लड़कियों को इंजेक्शन पड़ता है, 3 इंजेक्शन पड़ने के बाद वो 90% 95% तक कैंसर से मुक्त कर देता है। ये सभी बच्चों को लेना चाहिए, नॉट ऑल कैंसर्स बल्कि यूट्राइन कैंसर्स। हाइजीन का कैसे ध्यान रखें, रोज नहाएं, वजाइनल एरिया साफ करें, 4 से 6 घंटे पैड बदलें, और अगर कपड़ा टेम्पुट का इस्तेमाल करें तो साफ सफाई का ध्यान रखें, धोने के बाद धूप में सुखाएं, 3-4 बार पानी से धोएं और आगे से पीछे धोएं। साफ सफाई के लिए बार बार साबुन और फोमिंग वॉश का इस्तेमाल ना करें, आजकल ये बहुत फैशन है, या तो कंपनी वाले कहते हैं या पता नहीं कौन कहता है, हर आदमी एक वॉश लेके चलाता है कि ये वॉश करें, लेकिन कुछ करने की जरूरत नहीं है। नॉर्मली हम लोग का जो पानी है बस उसी से वॉश करें, बस ड्राई रखें, ड्राई रखने से ही आपका प्रॉब्लम आधा से ज़्यादा सॉल्व हो जाता है। बार बार इनमें लगता है एरिया सेंसिटिव हो जाता है, तब फिर डॉक्टर से आप संपर्क करें। एक मेंस्ट्रुअल कप भी आता है, वो छोटा सा चीज़ है, उसको अंदर में डाल दिया जाता है, सिलिकॉन का बना हुआ होता है, ये भी पीरियड्स उसमें जमा हो जाता है, लेकिन एवरी टाइम यू हैव टू चेंज, तो थोड़ी दिक्कत होती है उसमें। और मेंस के समय में दर्द भी बहुत होता है बच्चों को, दर्द को हम लोग डिस्पेरोरिया वगैरह इंग्लिश में कहते हैं, लेकिन वो कोई खास चीज़ नहीं है, बहुत ज़्यादा पेट के निचले हिस्से में बहुत दर्द होता है और आपके ज़िंदगी को प्रभावित करता है, खेल सकते नहीं है आपको, स्कूल या कॉलेज जाने में परेशानी होती है, तो ये, लेकिन जनरली धीरे धीरे जब आप बड़े होते हैं, बच्चा उच्चा होने के बाद ऐसे भी कम हो जाता है, लेकिन उस समय में जी मिचलाना, उल्टी आना, आगे पीछे दर्द होना, धीरे धीरे पीठ तो पैरों तक पहुंचना, सिर में दर्द, चक्कर होना, ये सारे चीज़ नेचुरल हैं, ये 1-2 दिन पहले से होता है, 2 दिन बाद तक रहता है। उसके लिए कुछ दवाइयाँ हैं, आप दवाई खा लेंगे। इस पर एक्चुअली क्यों होता है, तो वो यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो उसमें ब्लड का सर्कुलेशन चेंज हो जाता है, उसके चलते ब्लड फ्लो यूट्रस में कम होता है, उसका दर्द होता है और ब्लीडिंग भी होती है। तो ये अगर आप दवा खा लें
टैबलेट, बहुत सारे टैबलेट है तो उससे कोई तरह का नुकसान नहीं होता है, लेकिन इतना ज़्यादा दर्द हो कि आपको इंजेक्शन लेना पड़े तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि वो तब थोड़े दूसरी बीमारी की तरफ वो ले जाता है। इसीलिए दर्द एहसास पर सिंपल रहे, पेट की सिकाई करें, निचले हिस्से में हल्का मालिश करें, गुनगुना पानी से नहाएं, भरपूर नींद लें और जंक फूड और तेज नमक वाले खाने से परहेज करें। मेंस्ट्रुएशन के पहले बॉडी में सॉल्ट रिटेंशन होता है तो आपको पेन ज़्यादा होता है, ब्रेस्ट में टेंडरनेस, छाती में थोड़ा सा दर्द होता है, ये सब अगर आप नमक कम खाएंगे तो कम होगा। हर रोज़ योगा करना चाहिए, हेल्दी खाना खाइए जो पौष्टिक हो। डिस्मेनोरिया को एक इसलिए बहुत ज़्यादा लापरवाही लाइफ स्टाइल में थोड़ा बहुत चेंज करेंगे तो आपको प्रॉब्लम इसमें नहीं होगा, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा होता है तो ऑलमोस्ट गो टू डॉक्टर। पेन किलर्स में 4-5 पेन किलर्स है, वो सब बहुत ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। मेफ्टल स्पाज्म, ड्रोटीन डीएस, ये सब दवा खाने से कोई नुकसान नहीं होता। ये भ्रम है कि दवा खाने से बहुत नुकसान होता है। 2-3 टैबलेट तक आप मैक्सिमम वन डे खा सकते हैं, उससे ज़्यादा जरूरत हो जैसे कि हमने कहा तब आपको डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा। जनरली एज के साथ ये ठीक हो जाता धीरे धीरे, कैसे ही आप बड़े होते हैं यूट्रस भी थोड़ा फैलना शुरू हो जाता है, ये सब नेचुरल होता है। तो वही बोलेगा कि एक इसमें आता है कि बहुत दर्द होता है तो ओवेरियन सिस्ट, पॉलीप, फाइब्रॉइड, ये सब PCOD, इंडोमेट्रियोसिस और PCOD, ये दो के बारे में कम से कम नाम आप लोग को जानना चाहिए। इंडोमेट्रियोसिस होने से भविष्य में तकलीफ होती है तो हम लोग कहते हैं कि उसमें आप डॉक्टर से मिले और उसका सही इलाज कराएं। एक नया में आजकल पॉलीसिस्टिक ओवरी बहुत ज़्यादा कॉमन है बच्चों का, बहुत ज़्यादा, ये हर 5 आदमी पर एक लड़कियों को हम लोग आजकल केस देखते हैं, ये बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहा है। उसका ज़्यादा कारण है कि लाइफ स्टाइल चेंज, उसमें मेल हार्मोन बढ़ जाता है बॉडी का और अंडाशय पर हम लोग का जो ओवरी है उसमें सिस्ट बनने लगता है, थोड़ा दाढ़ी मूछ भी हो जाता है, इसलिए सतर्क रहो, ऐसा कुछ हुआ तो तुरंत डॉक्टर के पास जाओ। लेकिन उसका कारण है अस्वस्थ जीवन शैली, मेरा लाइफ स्टाइल आपका खराब, निष्क्रिय, बन बैठ के खाली कंप्यूटर देख रहे, मोबाइल देख रहे, ऐसा नहीं, खान पान में लापरवाही, जंक फूड नहीं, सारी गतिविधियाँ नहीं करना, दौड़ना पड़ेगा, खेलना पड़ेगा, पीरियड्स में असंतुलन है, अगर 4-5 महीने पूरा है तो यू गो टू डॉक्टर। और कुछ फैमिलियल भी होता है कुछ, उसमें बॉडी में इंसुलिन बढ़ जाता है, एक तरह का वो डायबिटीज का प्री डायबिटिक लक्षण होता है, अचानक आपका वजन बढ़ गया, अचानक आपको चेंजेस लगा तो फिर इसमें आप डॉक्टर के पास जाए। एक्स्ट्रा बाल आना, वजन बढ़ना, यही सब उसमें बोले, उस सब में हार्मोन का असंतुलन हो जाता है तो आपको उसमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। इसके अलावा मैं एक बात आपको बताना चाह रहे थे कि पीरियड्स का जो है हमारे हिंदू धर्म में बहुत छुआछूत वगैरह हम लोग बहुत मानते आए हैं, शुरू से पूजा नहीं करना है, मोमडन में भी है, आपको ईसाई धर्म में भी है, बौद्ध धर्म में भी है, लेकिन बौद्ध धर्म में कहता है कि उस समय में शक्ति कम हो जाती है, औरत लोग का पावर कम हो जाता है, इसीलिए उस समय में थोड़ा सा रेस्ट करना चाहिए लड़कियों को। लेकिन एक सिख धर्म में ऐसा है, वो कहता है कि उस समय में लड़कियों को भगवान शक्ति ज़्यादा देता है, इसलिए उस समय उन लोग की उसकी पूजा करते हैं। एक हम लोग साउथ इंडिया में एक बार हम गए थे, वहाँ पर एक कल्चर था कि साउथ इंडिया की लड़कियाँ आईं, पर एक लड़की थी उसको बहुत सजाया गया था, पूरा डेकोरेट किया गया था, क्या तो उसका पीरियड्स हुआ है, अब ये नए जीवन में जा रही है, नई प्रकृति, नई स्त्री से अब बड़ी हो रही है, क्योंकि प्रजनन का शक्ति उसी दिन स्टार्ट हो जाता है। तो आपको एक जो भगवान आपको एक नारी होने का सम्मान दिया वो उसी दिन से स्टार्ट हो जाता है आपका, तो ये एक सम्मानजनक बात है कि आपको पीरियड हुआ आप माँ बन सकते हैं, सृजन कर सकते हैं, इसीलिए ये खुशी की बात है, दुख की बात नहीं है। लेकिन उस समय से आपको अपने को प्रोटेक्ट भी ज़्यादा करना चाहिए, अपने भी सही ढंग से समाज में ऊंच नीच रखना चाहिए, क्योंकि उस समय में थोड़ा आपका वीक पॉइंट हो जाता है कि आप प्रेग्नेंट हो सकते हैं, इसीलिए उस बात के लिए भी लड़कियों को थोड़ा विशेष ध्यान रखना चाहिए। धन्यवाद मैम, इट वॉज रियली वेरी इंफॉर्मेटिव एंड द गर्ल्स हैव गॉट द राइट इंफॉर्मेशन एट द राइट टाइम इन द लाइफ। नाउ आई रिक्वेस्ट डॉक्टर अनुराधा मैम टू कम ऑन द स्टेज एंड शेयर हर व्यूज विद अस। मैम प्लीज।
How are you? Fine. Okay, that's very nice. मैम ने सब कुछ बता दिया, मेरे लिए कुछ बचा ही नहीं है कुछ बताने को. मैम ने इतना एलैबोरेट ढंग से सब कुछ बताया है कि अब मैं सोच में पड़ गई हूँ कि मैं क्या कुछ अलग बताऊँ. पहली बात है कि मासिक धर्म, जो हम लोग मेंस्ट्रुअल साइकिल कहते हैं, एक नेचुरल प्रोसेस है बॉडी का. अगर एक तरह से कहें तो हमारे शास्त्र में भी, आयुर्वेद में लिखा है कि ये एक डिटॉक्सिफिकेशन का प्रोसेस है. हमारा बॉडी जो है नेचुरल वे में डिटॉक्स करता है. हम लोग एंटीऑक्सीडेंट्स खाते हैं, है ना, कि हम लोग का बॉडी का जो अनवांटेड चीज़ है वो डिटॉक्स हो जाए. तो उसी तरह मासिक धर्म एक नेचुरल प्रोसेस है, ये हम लोग मान सकते हैं. एक डिटॉक्सिफिकेशन है जो 5 दिन हम लोग का होता है, वो डिटॉक्सिफिकेशन के लिए है. ये देखिए एक मेंस्ट्रुअल रिंग होता है, ठीक है ना. इसमें ये 5 लाल है और 28 जो है वो आपका वाइट है. तो ये 5 क्या डिनोट करता है? ये 5 आपका 5 दिन जो मेंस का है वो डिनोट करता है, और ये 28 डेज है वो आपका पीरियड फ्री डे है. तो ये हमेशा, इसको हम लोग मेंस्ट्रुअल बैंड कहते हैं. तो ये आपको बताता है. और इसी तरह जो अंतर्राष्ट्रीय महिला अंतर्राष्ट्रीय ये स्वास्थ्य दिवस जो है, मासिक जागरूकता दिवस है, 5वां महीना के 28 तारीख को ही मनाया जाता है. इसी से 28 मई ये इंटरनेशनल पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में ये मनाया जाता है. इसके आगे इसके लिए कुछ कुछ स्टिग्मा भी है, कुछ मिथ्स भी हैं जिसको दूर करना बहुत ज़रूरी है. ऐसा नहीं है कि हमारा ही देश में यहाँ रूढ़िवादी है या फिर है स्टिग्मा अटैच्ड है इसके साथ. नहीं, पूरे वर्ल्ड में है. तभी तो ये जो है वो मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे इंडिया में नहीं स्टार्ट होकर के जर्मनी में हुआ. तो कहते हैं कि जर्मनी तो बहुत प्रोग्रेसिव कंट्री है, तो वॉश लिमिटेड ने इसको 2013 में इसको शुरू किया था. तो वहाँ भी ये रूढ़िवादिता होगी तभी ना, या औरतों को इस समय लड़कियों को इन्फीरियर दृष्टि से देखा जाता होगा तभी ना ये शुरू हुआ. क्यों बच्चों, सही बात है? तो ऐसा नहीं है, हम लोग को ये नहीं लगना चाहिए कि वी आर इन अ वेरी बैकवर्ड कंट्री. वी आर इन अ प्रोग्रेसिव कंट्री, और हमारा जो है देख रहे हैं हर तरह से प्रोग्रेस करना, और हम लोग को भी इसी के साथ आगे बढ़ना है. वेमेन एम्पावरमेंट, अभी तो आप लोग बच्चे हैं, धीरे धीरे आप लोग और बड़े होंगे तो आप लोग को इस बात को आपके घर में भी अगर इस तरह का कुछ माहौल होगा तो चेंज करना है. आप लोग को भी बताना होगा कि नहीं मम्मी, यहाँ पर है आंटी लोग आई थी जो हम लोग को मेंस्ट्रुअल हाइजीन के बारे में बताई और ये बात समझाई कि ये हम लोग के लिए कोई कर्स नहीं है, कोई भगवान का दिया हुआ ये नहीं है, कर्स नहीं है, ये हमारा नेचुरल वे में है. और क्योंकि हम लोग सृष्टि के आगे बढ़ाने वाले हैं, इसी से हम लोग को, बच्चों को, लड़कियों को और महिलाओं को ये गर्व होना चाहिए कि हम लोग ये है एक आगे सृष्टि को आगे बढ़ाने में हमारे में कैपेसिटी है. ये मर्दों में नहीं है जो हम लोग को डिफरेंट बनाता है. इसी के लिए नारी की हर जगह पूजा की जाती है, खासकर इंडिया में तो इसको पूजनीय है. और हमारे देवी देवता को भी हम लोग, खासकर देवी लोग को हम लोग बहुत पूजते हैं. सिंपल को हाइजीन के बारे में कुछ हम आपको जानकारी दें. देखिए हाथ का 5 उंगली है, तो 5 P आप लोग जरूर याद रखिए. पहला पी है आपका प्रोडक्ट, आप क्या प्रोडक्ट लेंगी. दूसरा पी है आपका पाम, आप पाम से ही अपने हाथ से ही उसको यूज करेंगी. थर्ड पी होता है आपका पेपर, तो अगर आप कोई भी नैपकिन लेती हैं या जो भी लेती हैं उसको डिस्पोज ऑफ कैसे करती हैं उसके लिए भी बहुत ज़रूरी होता है. फिर होता है इन बिटवीन पीरियड्स, कभी कभी बीच पीरियड्स के बीच में किसी को बीच में ब्लीडिंग होने लगता है, उसका भी ध्यान रखना है. और 5वां पी आपका, हम कहीं भूल रहे हैं एक पी को, पेपर पेन, पेन के बारे में, हाँ पेन, अगर पेन होगा तो उसमें हम लोग को दवा लेना है.
तो प्रोडक्ट क्या होना चाहिए? आजकल तो मार्केट में तरह तरह का है, सैनिटरी नैपकिन आ रहा है, आपको जो ठीक लगे विंग्स वाला वो लीजिए, किसी को हैवी पीरियड्स होता है तो उसके लिए भी होता है, किसी को नॉर्मल पीरियड्स होता है तो उसके लिए भी है। हमारा 40-60 ml ब्लड निकलना चाहिए पीरियड्स में। तो कोई कोई वह क्वेश्चन करता है कि हमको तो दो ही दिन मेंस होता है, उसको 5 दिन होता है, हमको 2 दिन में क्यों खत्म हो जाता है? तो ये भी देखना है कि आपका फ्लो कैसा है, इस पर आप लोग को ध्यान देखना है। अब इसके अलावा है टैम्पून्स, जैसे मैडम बता चुकी है, मैडम डिटेल में सबका बता चुकी है, टैम्पून्स भी आजकल लोग यूज़ कर रहे हैं, मेंस्ट्रुअल कप में भी यूज़ कर रहे हैं। तो मेंस्ट्रुअल कप जो है उसको यूज़ करने का तरीका होता है, वो मैडम आपको वजाइना का वो पार्ट दिखाई थी कि वो जो एक्सटर्नल हमारा वही चीज़ है जिसको हम लोग को साफ सफाई रखना है, उसी में मेंस्ट्रुअल कप है, उसका एक टेक्निक होता है लगाने का, उसमें आपको लगाना है समय के साथ उसको है 4 से 6 घंटा में इसको रिमूव करके वॉश करके फिर से यूज़ करना है। दूसरा आपका है पेन, तो पे नहीं, उसके बाद आता है पाम, तो पाम कैसे आपको हाथ का सफाई करना है। कभी भी आप कोई भी तरह का चीज़ यूज़ कर रही हैं, चाहे पैड यूज़ कर रही हैं, टैम्पून्स यूज़ कर रही हैं, कौन वो सब में है, तो आपको हाथ को वॉश करना ज़रूरी है, आपको लगाने के पहले और लगाने के बाद हाथ का सफाई इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि यही एक इन्फेक्शन का सोर्स है। अगर आप गंदे हाथ से यूज़ कर रही हैं हड़बड़ाहट में, हेजिटेशन में, तो ये गलत बात है। हेजिटेशन क्यों? अब तो है कि हम लोग कि ये तो पीरियड फ्रेंडली हम लोग को होना चाहिए, जो हम लोग का है घर में छुपा छुपा के, नहीं पापा देख लेंगे, भाई देख लेंगे, चाचा देख लेंगे, ये नहीं बेटा। इसको है अगर होता है तो आप हम लोग को ये समझना होगा, टीचर्स लोग को भी ट्रेनिंग देना है और आप लोग को भी हम लोग बता रहे हैं कि मदर से कभी हेजिटेट नहीं कीजिए, अगर होता है ये सब तो बताइए, और पैड को बहुत अच्छे से सैनिटाइज्ड वे में यूज़ कीजिए, नहीं तो यूटीआई का जैसा मैडम प्रॉब्लम बताई, फिर है पीआईडी वगैरह होता, अभी नहीं, ये सब चीज़ तो तभी है, शहर के बच्चे लोग ज़्यादा समझते हैं और उसको अपनाते भी हैं, लेकिन गांव सब में ये सब बहुत दिक्कत होता है और अक्सर ज़्यादा बीमारियाँ ये सब जो होती हैं हम लोग के गाँव की बच्चे या महिलाओं में मिलता है। तीसरा है पेपर, तो अगर हम कोई भी चीज़ यूज़ कर रहे हैं, पैड ही यूज़ कर रहे हैं, तो उसको डिस्पोज ऑफ करना भी सोचना होगा, ये नहीं है कि पीरियड हुआ उसके बाद है, जब गीला हो गया 4 से 6 घंटा में बदलना है तो हम इसको कहीं भी डाल दिए, खिड़की देखे तो उससे गिरा दिए, ये करें, नहीं, वैसा भी नहीं करना है, उसको डिस्पोज ऑफ बहुत अच्छे तरीके से करना है। अगर अब तो सैनिटरी नैपकिन के साथ सब रैपर भी होता है, जो आप यूज़ किए हैं उस रैपर को अपने पास रखिए और उसी रैपर में रैप करके डस्टबिन में डाल दीजिए, क्योंकि अगर इसको आप इसी तरह कीजिएगा तो एनवायरनमेंट में फैलेगा, उसे अलग तरह का है, एनवायरनमेंट पोल्यूटेड होगा और देखने में भी अच्छा नहीं लगता है। अगर वो कहीं भी बाहर फेंका रहता है, जैसे सड़कों पर है, तो कितना गंदा लगता है, ये हम लोग का फिर ये बताता है कि वी आर वेरी अनहाइजीनिक और हम लोग ये सब चीज़ को ध्यान नहीं देते हैं, तो ये सब बात नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपका होता है इन पीरियड पेन, तो अगर पेन होता है तो हम लोग को दवा मैडम बताएंगे, जैसे मेफ्टल्स पास जो कॉमन है हर जगह मिल जाता है, डॉट इंडियस हुआ, मेफ्टल्स पास, ये सब कॉमन दवा है जो आप यूज़ कर सकती हैं। ये भी एक खले गए है मिथ है कि नहीं दवा खाने से आगे बाल बच्चा होने में दिक्कत होगी, ऐसा कोई बात नहीं है, दवा आप सेफली है, ये सब सेफ दवा है, ज़्यादा पेन होने से बचने से अच्छा है आपका 5 दिन जो गड़बड़ हो जाएगा, आप उसमें पढ़ाई नहीं करेंगी, स्कूल नहीं जाएंगी, बेड पर लेटे रहेंगी, खाना नहीं खाएंगी, कितना लॉस है आपका, स्कूल का लॉस है, आपका पढ़ाई का लॉस है, आपका हेल्थ का लॉस है, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको पेन किलर आराम से लेना है, घबराना नहीं है। और कभी कभी इन बिटवीन पेन होता है, कभी 13वां 14वां दिन आपका अगर 28 डेज का साइकिल है तो थोड़ा सा पेन होता है, थोड़ा ब्लड भी आता है, तो घबराना नहीं है कि बीच में क्यों आ गया उसको। वो है कि अगर हमारा मेंस शुरू होता है तो जैसा मैडम बता चुकी हैं कि हम अब तैयार हैं, हमारे में बदलाव आया है, हम
में हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप हो गया, हमको बच्चा हो सकता है, तो अंडा बनना शुरू होता है। वही अंडा जो होता है रप्चर कर करके 14वां 15वां दिन जो है वो उसमें जब वो रप्चर करता है तो थोड़ा सा किसी को पेन भी होता है, थोड़ा ब्लड भी आता है, और वही जो है अगर प्रेगनेंसी नहीं रहता है तो उसको जो शेड ऑफ होता है वही हमारा पीरियड होता है। ये एक नॉर्मल प्रोसेस जो 28 डेज का साइकिल है यही होता है। अगर किसी को ज़्यादा पेन हो रहा है, नॉर्मल साइकिल नहीं है, तो हमेशा अपनी मम्मी को कह करके एक लेडी डॉक्टर से संपर्क करना कि अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम है तो इनिशियल स्टेज में उसको देख लिया जाए। मैडम पीसीओडी के बारे में आपको बता चुकी हैं, क्योंकि ये एकदम बर्निंग टॉपिक है और बच्चों में ये बहुत एडोलेसेंट गर्ल्स में बहुत देखा जा रहा है, खासकर के बिग टाउन्स में तो सिटीज में ये सब ज़्यादा मिल रहा है। तो इसके लिए तो यही रिक्वेस्ट हमको सब बच्चों से करेंगे कि खाने पीने पर ध्यान दीजिए। हमारा जो इंडियन वे है खाना का वो बहुत स्वादिष्ट है, बहुत पौष्टिक है, इसी से जो आप हमारा खाना है वो बहुत अच्छा है। दूसरा अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज, ये जो है वो बहुत अच्छा चीज़ है। आजकल के बच्चे जो हैं, नहीं भाई पढ़ना बहुत है, मेरा 1 बजे तक 2 बजे तक नहीं क्लासेस ख़त्म हो पा रहा है, नहीं मेरा पढ़ाई हो पा रहा है। अगर आप प्रॉपर स्लीप नहीं लेंगी तो आपका हेल्थ इफेक्टेड रहेगा, हेल्थ इफेक्टेड रहेगा तो आप चिड़चिड़ापन करेंगे, आपका स्टडीज़ भी इफेक्टेड होगा, और क्या होगा मेंस के दौरान भी आप चिड़चिड़ा रहेगी, एक्सेसिव ब्लीडिंग होगा, पेन होगा, तो ये सब से आपको बचना है। पीसीओडी भी एक प्रॉब्लम है, जो ये सब प्रॉब्लम जैसे आप जंक फूड ज़्यादा लेती हैं या फिर आपका इरेगुलर स्लीप है, आपका नॉर्मल सब स्लीप पैटर्न नहीं है, तो इससे भी होता है। इसके लिए आपको डाइट का बहुत अच्छा ज़रूरत है, और यहाँ की टीचर्स वगैरह जो रेसिडेंशियल स्कूल में हैं इतना तो टीचर्स लोग गाइड करती हैं कि आप अपना हेल्थ का ध्यान रखें। अगर हमको लगता है कि हम बेसिक चीज़ तो मैडम जो कवर कर दी उससे अलग हट करके कुछ आप लोग को बता पाएँ, अगर कुछ ऐसा किसी को डाउट होता है, कोई क्वेरी होता है, तो हम हैं, मैडम है, डॉक्टर प्रेरणा है, एनी बडी कैन एक्सप्लेन इट टू यू। कोई अगर क्वेरी है तो डॉक्टर प्रेरणा के स्पीच के बाद अगर लगेगा कि कुछ हम में है, या कुछ इंटरैक्टिव सेशन भी आप लोग चाहती हैं, कुछ है जो बताना चाहती हैं हम लोग को, या कुछ क्वेरी है, तो हम लोग आपको इस जो भी आपका जिज्ञासा है उसको दूर करने के लिए हम लोग कुछ देर तक हैं। ठीक है, थैंक यू। Thank you, ma'am, for illustrating and briefing about this very 5 days, which become very difficult for particularly the growing up girls. And we are pleased to know that you have given slot for questionnaire. Very close to the heart of Vidya Vihar, Dr. Prerna Jha, ma'am, please address. After a detailed discussion by 2 eminent gynecologists, there is a little scope for me. So let us hear a story from my childhood. This is a story of a small girl called Lali. She used to visit my house with her mom. Her mom was a house help. So as far as I remember, Lali was a very talkative, chirpy girl. She used to tell me with her stories from her government school. But gradually, her visits to my house decreased. And I met her after a gap of about 2 years. And now she was no more a chirpy girl. She was very shy. She seemed so aloof. And I was shocked to hear that she dropped out of her school. And the reason was very shocking. Her menstruation started. So that day I realized how privileged we are. So I'm very thankful to this prestigious school, which has provided us platform to discuss an eminent topic.
your menstruation. At the same time, I'm very thankful to our superstar Akshay Kumar, who through his advertisement and movie brought light to this thought-provoking topic, and which is still considered a taboo in different parts of the world. You know, in India, 47.6% of the population is contributed by the adolescent group, you people. And half, 50% of that 47.6% is the girls. So, you know, you should be aware of the menstrual hygiene practices. So, menstrual hygiene, I don't have to go in depth. It is being discussed very nicely by the two doctors. So, the three things which covers the menstrual hygiene. First, you know how to and where to avail the menstrual sanitary pads or whichever suits you. It can be a sanitary pad, it can be a tampon, or it can be a vaginal cup. But you should know how to use it properly. As they have discussed it, all the sanitary pads and tampons, they have to be changed very frequently. Every 4 to 6 hours, you have to change it. And if you are using a vaginal cup, then it has to be washed twice a day or more if you need. And then how to dispose it. It has to be washed, and then it has to be wrapped in a paper, and then to be thrown in the dustbin so that it cannot come in contact with the sanitary healthcare workers. There is nothing more to tell. I am not here for a speech, I am here for a talk, a discussion. If you have any queries, do let us know, and we shall be very happy to clear your doubts. Thank you so much. What is PCOD? PCOD kya hai? Yes, ma'am. Hello. PCOD एक सिंड्रोम है, दो तीन बीमारी उसमें होती है. उसमें सबसे कॉमन है कि आपकी जो अंडाशय है वो उसमें सिस्ट बन जाता है, अंडा नहीं रहता है. उसका कारण हमने उसमें बताया था कि वो आपके लाइफ स्टाइल चेंज का मतलब आपको जो एक्टिविटी है आपकी वो घट जाती है, तो आपकी बॉडी में इंसुलिन बढ़ जाता है. वो एक तरह का प्री डायबिटीज़ है. वो सिस्ट इतना बढ़ जाएगा कि आपका मेल हार्मोन बढ़ जाएगा, फीमेल हार्मोन घट जाएगा. तो मेल हार्मोन अगर बढ़ जाता है तो आपको तो औरत का सारा चीज़ चेंज हो जाएगा. आपको दाढ़ी मूछ हो जाएगा, मेंस नहीं होगा, आप मोटे हो जाएंगे, फिर बाद में बच्चा होने में भी दिक्कत होगी. उसका बहुत सिंपल इलाज है, चेंज ऑफ लाइफ स्टाइल वर्ड ही उसका ट्रीटमेंट ही है, वेट रिडक्शन. और कुछ हार्मोन हम लोग देते हैं बाद में, जबकि पूरा वेट रिडक्शन बच्चों से नहीं हो पाता है. तो आप लोगों को सबसे पहले रेगुलर योगा कीजिए, रेगुलर वॉक कीजिए, टहलिए. नहीं तो आप तो अपने छोटे छोटे लड़कियों को कहते हैं कि तुम डांस क्लास ज्वाइन करो या डांस करो, कोई म्यूजिक ऑन कर लो, फास्ट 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 डांस करो. लगातार तुम अगर डांस करोगी तो तुम्हारा वर्कआउट बहुत बढ़ेगा, तुम्हारा कैलोरी लॉस होगा, वेट नहीं जमेगा, ये बीमारी होगा ही नहीं. हाँ बोलो. उसको ऐसे ही वाइट डिस्चार्ज कहते हैं, उसको कुछ करने की जरूरत नहीं है. लिकोरिया जो वर्ड है वो थोड़ा ज्यादा होता तो कहते हैं, और वो सर्विक्स होता है. अनमैरिड लड़कियों को उसको लिकोरिया कहना उचित नहीं है, क्योंकि वो एक्चुअली यूट्रस के अंदर सर्विक्स से होता है. वाइट डिस्चार्ज कुछ हद तक नॉर्मल है, इसीलिए कहा जाता है क्लीन करके सफाई कर लो, ड्राई कर लो, वो डिस्चार्ज स्वतः खत्म हो जाएगा. वो थोड़ा सा वो बताता है कि तुम अब ग्रोन अप हो रहे, तुम्हारे हार्मोनल चेंजेस हो रहे हैं, फ्यूचर में सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए उस समय थोड़ा ड्राइनेस नहीं होना चाहिए लेडीज़ के ऑर्गन में, इसीलिए वो हल्का हल्का वेट रहता है. लेकिन अगर उसमें तुम्हारा इचिंग होता है तो फिर मेडिसिन की ज़रूरत होती है, तो फिर हम लोग से मिलो. थैंक यू मैम.
Thakur and I am from class 9. Now my question is, last month my period cycle was of 9 days and it was just brown discharge. Like no, literally not even one drop of blood. So my question is, what is brown discharge and is it normal for me? Like from 3 to 4 months, my period cycle has been for like 8-9 days and last month it was only brown discharge. अगर इस तरह का हो रहा है तो कुछ टेस्ट तो ज़रूर करा लेना होगा, ठीक है ना. इट्स नॉट नॉर्मल कि आपका 9 to 10 डेज तक, अगर जैसे बता रही फॉर द लास्ट 3 or 4 साइकिल्स योर पीरियड्स वेर फॉर 9 or 10 डेज, तो ये भी नॉर्मल नहीं है. और इस मंथ आपका जस्ट 1 डे के लिए आया है. And how many days has passed? कितना दिन हो चुका है उसके बाद? मैम 20 days. 20 days हो चुका है. Yes. तो लेकिन कुछ टेस्ट तो बेटा आपको करा करके देख लेना होगा कि 9 to 10 days भी नॉर्मल नहीं है और वो डिस्चार्ज तरह का है. एक इस तरह में हो सकता है, कभी कभी पीसीओडी में भी इस तरह का प्रॉब्लम होता है. लेकिन तो लेन एंड थिन है, बहुत है, लेकिन थिन पीसीओडी भी होता है. तो कुछ ब्लड टेस्ट, दूसरा थायराइड का टेस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है. ये जोन में थायराइड बहुत कुछ लड़कियों में मिल रहा है, तो थायराइड का टेस्ट, एक अल्ट्रासाउंड, अगर अल्ट्रासाउंड में कुछ उस तरह का निकलता है तो फर्दर हम लोग टेस्ट में जाएंगे. फादर मदर को किसी को ब्लड शुगर का तो प्रॉब्लम नहीं है? ग्रैंडमदर मतलब फ्रॉम द ग्रैनी मदर साइड, थायराइड एंड थैलेसीमिया. थैलेसीमिया का हिस्ट्री है तो ये बात का ध्यान रखना कि थैलेसीमिया, इफ यू गेट प्रेग्नेंट, जब शादी होगी प्रेग्नेंट होगा तो ये अपने डॉक्टर को जरूर बताना कि यू हैव अ हिस्ट्री ऑफ थैलेसीमिया इन योर फैमिली, फेमिलियल हिस्ट्री है. ये प्रेगनेंसी के समय बहुत इंपॉर्टेंट होता है. और आप अपना भी ब्लड टेस्ट है ना, वो रेगुलर कराना होगा, ठीक है ना, कि आप एनेमिक नहीं हो रही है, क्योंकि फेमिलियल भी होता है, इस बात का ध्यान रखना है. तो अभी है आपका एक अल्ट्रासाउंड ब्लड टेस्ट जो है, जिसमें थायराइड का ब्लड है टेस्ट होता है, आपका प्रोलैक्टिन हार्मोन का टेस्ट होता है, ब्लड शुगर, ये सब करा करके एक बार देख लेना है. नॉर्मल तो नहीं है, ये नॉर्मल नहीं है कि आपका 9 to 10 डेज दे रहा और बस ब्राउन डिस्चार्ज हो रहा है. नॉट इवन 1 ड्रॉप ऑफ ब्लड. हाँ, तो ये एक बार है, इट्स नीड्स एन मतलब एक्सपर्ट ओपिनियन, इसी को आपको दिखाना होगा. My question is, as you told that we can take a painkiller, the name of the medicine like Mifepristone or etc. All these painkillers directly affect our kidney, as we all know. So taking a medicine like Mifepristone on a period 2 or 3, which or 4 in a during a period cycle, which means in 12 months we take almost 48 pills. Will it not affect our health? I already told you, first you then the hot fermentation, take rest, take sleep, and and salt, less salt restriction diet. If it may be not controlled, then you can take. In the so minor dose, it can, kidney cannot be affected. Don't worry. लेकिन है कि ये सब पेन से बचने के लिए है. फर्स्ट यू हैव टू, जैसे मैडम बताए सब कुछ है, और न्यूट्रिशन इज वेरी इंपॉर्टेंट है. आप अपना है स्लीप, न्यूट्रिशन, एक्सरसाइज, सब कुछ अगर आप बैलेंस वे में करेंगी, हाँ, लेस सॉल्ट इंटेक भी बहुत है, क्योंकि वाटर भी टेंशन होता है उस समय. आप लोग कहती हैं कि मेरा जो है ना ब्रेस्ट इन्वॉल्व है, ब्रेस्ट में पेन हो रहा है, टेंडरनेस हो रहा है, ये सब प्रॉब्लम होता है. तो ये सब के लिए है कि आपको अपना लाइफस्टाइल अगर आप प्रॉपर रखेंगी तो आपको जो डिसमेनोरिया हम लोग कह रहे हैं कि जो पीरियड्स का पेन होता है वो आपको कम होगा. जब बहुत एक्सक्रूशिएटिंग पेन होता है तब हम लोग उसको एंडोमेट्रोसिस वगैरह को देख करके हम लोग सब देखते हैं. लेकिन अभी इतना, और इतना माइनर डोज में रहता है कि टेकिंग 1 to 2 पिल्स पर मंथ डजंट इफेक्ट योर किडनी और योर लिवर. यू कैन टेक इट. थैंक यू मैम. Any questions? My name is Ritika. My question is that when sometimes we don't have 1 to 2 months our phase, then what will happen?
Pardon? 1 to 2 months we don't have our periods. Then definitely you have to visit your gynecologist. क्योंकि अगर हो नहीं रहा है, दो दो महीना तक नहीं हो रहा है, अगर हमेशा ऐसा होता है, एक साइकिल में अगर दो महीना तक नहीं होता है, तो यू डोंट हैव टू वरी, उतना ध्यान नहीं देखना है. अगर लेकिन रेगुलर आपका हो रहा है कि हर दो दो महीने पर हो रहा है, तब तो आपको देखना पड़ेगा, आपको एक बार मिलना पड़ेगा. और ऐसे होता है, नॉर्मली कहते हैं कि साल में है 9 to 10, 9 बार भी अगर मेंसेस हो रहा है तो वो हम लोग ठीक मानते हैं, लेकिन उससे कम नहीं होना चाहिए. तो दो दो महीने पर हो रहा है तो 6 साइकिल्स पर ईयर हो जाएगा, तो वो तो कम हुआ. तो उसके लिए तो आपको एक बार अपना थॉरो इन्वेस्टिगेशन कराना होगा. थैंक यू मैम. समटाइम्स स्ट्रेस इन स्टेट आल्सो कॉज द एमेनोरिया. कभी आप लोग का स्कूल का एग्जामिनेशन हो, एट दैट टाइम यू हैव लॉट्स ऑफ स्ट्रेस, एट दैट टाइम आल्सो इट कैन बी एमेनोरिया कैन हैपन. बट ऑलवेज रिमाइंड, ऑलवेज थिंक pregnancy can happen if anything has already happened. So always think like when you start when you're menstruating, you can be pregnant if you have sexual relations. So always mind it that also. And if repeatedly you are having loss of periods, amenorrhea 2-3 months, then you have to go to gynecologist. Because last question she told, thyroid examination and serum prolactin examination, all these are the hormonal changes that might happen. So you have to go to us, okay? I don't know what is it, but what should be the proper pH level and how it should be maintained for a woman? pH level is the 4 to 6th per designer. Lekin aisa hai ki aap log ko usko kuch karne ki zarurat nahi. Just don't use that hygiene wash. And don't use soap too much. It's not needed. Itself, it can clean itself by with water and dryness. That doesn't matter. If you pH change, there's the litmus paper for pH, as you do in the chemistry. That is also meant for vagina, that you can check. But if discharge is there repeatedly, then only you need it. Okay? Thank you, ma'am. Regular use जो अगर करते हैं wash का, तो आपका pH भी गड़बड़ा देता है. वो भी नहीं करना चाहिए. और जितना फ्रेंडली बैक्टीरिया भी हमारे हैं वजाइनल एरिया में होता है, फ्रेंडली बैक्टीरिया उसको भी किल करता है. तो वो आप लोग जो है एडवर्टाइजमेंट जो आता है टीवी पर, उसका बहुत नहीं जाइए. वी वॉश का तो लगता है इतना होता है कि कुछ नहीं है, लेकिन है हमेशा है कुछ. हमारे बॉडी में फ्रेंडली बैक्टीरिया भी होते हैं, वजाइनल फ्रेंडली बैक्टीरिया भी होते हैं, गट फ्रेंडली भी होते हैं. तो आपका वजाइनल फ्रेंडली बैक्टीरिया को वो किल करेगा. इवन हम लोग मेंस्ट्रुएशन के समय भी मेंसेस में नहीं बोलते हैं कि आप रेगुलर यूज कीजिए. अभी कभी बहुत ऑफेंसिव स्मेल वगैरह आ रहा है तब है, लेकिन ऐसे नहीं है. नॉर्मल वाटर है, सोप एंड वाटर इज इनफ. आई विश टू एड समथिंग. ट्रीट योर वजाइनल स्किन लाइक यू ट्रीट रेस्ट ऑफ द स्किन, यू नो. इट नीड्स जस्ट वन वॉश. During bathing, you use soap, right? So use a Sindex-based soap. Sindex-based soap, you must be confused. It has got an acidic pH. हमारे वजाइना का pH acidic pH होता है. You know कि base 7.4 होता है. 7.4 के ऊपर जो भी है वो basic हो जाता है. तो जो भी market में soaps available हैं, most of them which you know, Lerel, Lux, anything, they make our vaginal pH basic. So avoid those soaps. Dettol, Margo, Neem's वाला जो भी साबुन होता है, don't use them. पता चली गया तो मार्केट में सबसे सस्ते में सबसे अच्छा साबुन नमस्कार मैम, मैं वीना पांडे. यहाँ की दिनों में घरों में प्रायः पूछा कहा जाता था कि अगर तुम पीरियड के दौर से गुजर रहे हो तो तुम्हें अचार वगैरह के जार नहीं छूने चाहिए, क्योंकि वो खराब हो जाएंगे, या तुम्हें खाना भी नहीं चाहिए खटाई वगैरह. तो इस बात में कितनी सच्चाई है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? नहीं नहीं, ये सब बेकार की बात है. लेकिन उस समय अचार का मतलब है कि आपका सॉल्ट. हम तो ये कह ही रहे हैं कि सॉल्ट इंटेक नहीं होना चाहिए. लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा, पुराने लोगों ने, कि अचार खाने से उसमें तकलीफ पड़ती है. हमारे पुराने सारे हम लोग की जो सिस्टम है, नानी दादी पर नानी दादी, वो कहीं ना कहीं सही रहता था.
तो उसमें स्पेशली बोले ना खटाई में अचार में तो सॉल्ट रिटेंशन तो होता है, जस्ट पीरियड्स के पहले बॉडी का रिटेंशन सॉल्ट बहुत होता है। ज़्यादा कहा जाता है कि लेडीज़ का जो क्राइम होता है वो उसी समय सबसे ज़्यादा होता है, और आपका जो मूड स्विंग है, चिड़चिड़ापन है, ये सब उस समय ज़्यादा आप ऑब्जर्व कीजिएगा, उस समय में ऑटोमेटिकली बहुत गुस्सा आता है उस समय में, तो वो सब चीज़ के लिए उस समय ने खटाई वगैरह कहा गया था। और आप हो सकता है अनहाइजीनिक, आप हाथ भजन सफाई नहीं किए हो तो उस पर आप कोई चीज़ छू देते हो तो बैक्टीरिया वगैरह तो उस समय में ज़्यादा बढ़ ही जाता है, इसीलिए ऐसा कहा जाता होगा। ऐसा कुछ नहीं है, आजकल के आप सैनिटरी पैड का जमाना है तो उतने लोग हाइजीनिक अपने भी लोग रहते हैं, लेकिन स्टिल अभी भी गांव में हम लोग क्या पेशेंट आती हैं गांव से बहुत गंदे गंदे कपड़े लेके आती हैं, लोग बहुत बिगड़ते हैं उन लोगों को, लेकिन वही उन लोग का नॉलेज है। हमने भी प्लान किए हैं कि अब थोड़ा गाँव में भी जाके अवेयरनेस वगैरह करें इस सब के लिए। ये लोग मान्यता चलता मान्यता, जैसे हमारा जो समाज है, हमारा अगर पुराना देखिएगा तो हमारा जो संस्कृति है वो बहुत क्या है, साइंटिफिक है, तो अब उसको तोड़ मरोड़ करके ना ये बात आ गई है, साइंटिफिक था इसी के लिए बोला गया कि सॉल्ट इंटेक नहीं होना चाहिए आपका सॉल्ट, आप गंदे हाथ से यूज कीजिएगा, तो ये सब को मना किया गया और इसी को इतना ज्यादा तोड़ मरोड़ करके है वो अब हमारा एक सोशल स्टिग्मा में कन्वर्ट हो गया है। तो हम लोग को समझना चाहिए, अगर पुराना आप चीज पढ़िएगा तो इसमें सब कुछ बहुत अच्छे से लिया है, आयुर्वेद में जाइएगा तो सब में अच्छे से डिस्क्रिप्शन है, लेकिन वही बात है कि हम लोग को समाज को है औरतें को इतना ज्यादा प्रताड़ित करके उसको तोड़ फोड़ करके अभी एक नया चीज है, एक स्टिग्मा लगा करके और टैबू बन गया है। जी शुक्रिया। एक अगला सवाल मेरा है कि मासिक धर्म का चले जाना क्या आंख की रोशनी को प्रभावित करता है, इस बात में कितनी सच्चाई है या कोई सच्चाई नहीं है। आपका 40 इयर्स प्लस में आपका चश्मा का पावर आएगा ही, लोग बोले या ना बोले, अगर कोई आदमी ऐसे चिट्ठी पढ़ना समझे इसको 40 इयर्स हो गया क्योंकि उसका आंख का रोशनी उसमें कम होना शुरू हो जाता है, नजदीक का रेशियो। आप तो लोग चिट्ठी नहीं पढ़ता है, चावल चुनने में आपको दिक्कत होने लगी, धागा लगाने में आपको दिक्कत होगी, तो वो आपका एक पावर आने का उसमें कम हो गया। पहले तो 40 इयर्स में मासिक खत्म हो जाता था, अब तो 50 इयर्स के पहले नहीं होता है, तो वही एज है आई साइट भी कम होने का, अब उसी समय बाल भी पकता है, तो हर चीज आप मासिक से जुड़िएगा तो मुश्किल है। जी शुक्रिया। गुड इवनिंग मैम, आई ऑल्सो हैव वन क्वेश्चन। एक बात है जो खुल के पूछ रहे हैं सबके सामने ही, एक्चुअली आई एम लिटिल बिट अ ट्रैवलर, मैं थोड़ा ज़्यादा अप डाउन करती हूँ फ्रॉम डिफरेंट टू डिफरेंट स्टेट, फ्रॉम बिहार टू झारखंड एंड देन फ्रॉम झारखंड टू वेस्ट बंगाल। सो इतने ट्रैवलिंग के बीच में आई हैव टू गो टू सम प्लेसेस विच इज़ नॉट गुड, एक्चुअली इट्स नॉट हाइजीनिक इवन, सो हाउ कैन आई मेंटेन माई personal hygiene that time while I was traveling, and is it safe while you are bleeding and that time you are traveling, is this particular thing is safe for a traveler like me? Traveling is okay, but you have to keep changing your sanitary pad or whatever whichever you are using, tampon or vaginal cup, you have to change it, keep changing it. And what is the hygienal process, means I have to go to different toilets, I have to use all these things, so public transport, so what should I how should I use the washroom that time? You can keep a toilet paper with you, you can put the toilet paper on the toilet seat and then you can use it. Every time there is no, that means well, you have to carry it in your bag, toilet paper, carrying toilet paper is not that a big deal, is it? That is only for western side, but what about Indian pans? So Indian pans are not coming in direct contact with your skin. But still, I used to see that my parents used to tell me that thing ki whenever you are going on that particular Indian pad, to udhar bhi thoda sa contact ho jata hai, UTI generally, UTI ka samasya thoda zyada ho sakta hai. So be careful to clean the toilets before you use it. You can clean it with water. Just by water? Yeah, why not? Okay. Thank you, ma'am. You can use toilet cleaner, something is sprayed there. You can clean the toilet with that. Ma'am, as you said,
if we are having 2 to 3 days periods, it's okay. But if we are having 2 to 3 days periods, but 1 to 2 drops in 4 to 5 hours, then. शुरू के एक दो दिन में आपको ऐसा होता है कि मेंस्ट्रुअल जब शुरू नहीं होती है तो शुरू में एक दो ड्रॉप आता है लेकिन उसके बाद फिर रेगुलर हो जाता है। नो मैम। कितने दिन तक ऐसा रहता है? मैम 2 to 3 days। 2 to 3 days के बाद फिर आता है? नो मैम। बस 2 to 3 days में कुछ ड्रॉप आ करके रह जाता है। यस मैम। तो ये सब तो इन्वेस्टिगेशन के लिए जाता है। अभी जैसे अभी भी पहले भी कोई पूछी थी कि अगर आपका बहुत स्कैंटी पीरियड्स होता है, जस्ट स्कैंटी भी नहीं, जब बोल रहे हैं कि ड्रॉप आता है, तो ये भी है बहुत कम पीरियड्स और बहुत ज़्यादा पीरियड्स, दोनों ठीक नहीं है। मैम पिछले मंथ पीरियड्स फर्स्ट टाइम 3 days हुआ था, जो कि फर्स्ट डे नहीं हुआ था, पर सेकेंड डे फ्लो ठीक था, पर इस मंथ जो हुआ था इसमें बिल्कुल हुआ ही नहीं था। तो अभी हो सकता है एंग्जायटी हो, एग्जाम्स वगैरह आने वाला है। मैम हो गया और पीरियड्स में कभी कभी हेवी फ्लो भी ना एंजाइटी के कारण होता है, इरेगुलर होना भी एंजाइटी से है। तो पहले तो एंजाइटी को रूल आउट कर लो कि एग्जाम्स नहीं आ है और एग्जाम्स हो गया तो रिजल्ट तो नहीं है, और एक दो साइकिल में अगर ऐसा हो तो नहीं चिंता वाली बात है, वो हो सकता है कि अभी ये सब फेज आपका हो, डिफिकल्ट फेज आपके लिए होगा अभी ये, लेकिन ये है अगर है 3 to 4 cycles तक आपका हमेशा रहेगा तब इन्वेस्टिगेशन, 1 से 2 cycles में नहीं घबराना है, वो एंजाइटी कॉज रहता है और खासकर स्टूडेंट्स के लिए तो जरूरी रहता है। थैंक यू क्यों नहीं छूना चाहिए ऐसे कोई क्वेश्चन नहीं है, इसीलिए कि ये सब चीज़ खत्म हो रहा है। बोले ना कि साउथ इंडिया में हम देखे कि बहुत अच्छा लोग सेलिब्रेट करता है, सिख लोग को बहुत अच्छा करता है, नेपाल में अपनी अपनी जगह देखो वही गंदगी ना हो, इसी के लिए गंदे हाथ से हम लोग टच नहीं करें। A student on Dr. Deepak Rai. Ma'am, please. They had many barriers regarding this. Thank you, ma'am. I request Vidhi ma'am and Pallavi ma'am to stay over there. I request Rita ma'am, please honor Prerna ma'am. Ma'am, sabke saath mein aaiye. Thank you ma'am. This day should. जी right. The beautiful opportunity to have an interactive session with the students and the teachers. Thank you. We enjoyed this evening and I learned a lot from the students also. It was a good interactive session. Thank you all. And first of all, and last but not least, I like to thank the teachers and the management for the good hospitality. बच्चों से बहुत अच्छा प्यार मिला हम लोग को, क्योंकि इतना अच्छा इंटरेक्शन हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था बच्चों से। इसका मतलब है कि ये लोग ध्यान से हम लोग की सारी बातें सुन रहे थे और बहुत ज्यादा कंसर्न भी शो कर रहे थे। उसके अलावा थैंक यू बहुत ज्यादा पल्लवी और निधि, दोनों बहू है हमारी, और रीता और एक और मैडम थी उनका नाम हम भूल रहे हैं, उनका और बाकी सभी टीचर्स ने बहुत अच्छा से हम लोग को रिक्वेस्ट बहुत वेलकम किया और बहुत अच्छा हम लोग को लगाए थे। ये शाम हम लोग के लिए बहुत अच्छी भी थी। धन्यवाद बच्चों को योग की तरफ बहुत ज्यादा ध्यान लगाना, मतलब आप लोग अपना ध्यान थोड़ा योग की तरफ लगाइए,
एक टीचर ने भी आप लोगों ने कहा था योग करने से बहुत फायदा हुआ उन लोग को, तो योग तो हम लोग भी कहते हैं जैसे पीसीओडी है, अगर आप रेगुलर योग करेंगे तो होगा ही नहीं पीसीओडी, आगे बढ़ेगा ही नहीं बात। और पीरियड्स में क्रैम्प में इतना जो मेंटल स्पास में दिक्कत हो रही है खाने में, वो नहीं होगा पेन, इसीलिए डिस्मेनोरिया भी खत्म होगा और आपका उतना पीसीओडी भी नहीं होगा, हेल्थ भी ठीक होगा, स्लिम ट्रिम रहिएगा, पेट भी नहीं निकलेगा, इसलिए सब चीज के लिए योग करो थोड़ा प्रैक्टिस लीजिए। To share her maiden experience with us. Please, ma'am. How confident you all are. Actually, मेरी school days में ऐसा session हुआ था, I was too embarrassed and too shy to ask any question. You all are great. My best wishes are with you. You are definitely going to do wonders. इस साल we have seen the result ना, first 4 rank. In UPSC, all of them are girls. So it's very inspiring for all of us women. So keep doing great, because you have the stamina. Believe me, you all have the stamina. Thank you. Actually, I was too reluctant to come here because of my stage phobia. But I'm really very happy and satisfied. I had a great evening. Thanks to all of you. Thank you, ma'am. I thank all the dignitaries on behalf of Vidya Vihar, as well as I thank the stars today, because the stars have met and that is why the dignitaries have come today and have given us a wonderful feeling as well as experience to these girls. And I saw a tremendous change among the girls. They were vocal today. I do agree with you, Prerna ma'am, really. They have become vocal, and that is the impact. It is rightly said, it doesn't matter what one says, but it matters who says it. So that's with this, I come to the end of the session. Thank you, ma'am. Thank you, everybody. बहुत अच्छा लग रहा है, ले लीजिए. बहुत अच्छा लग रहा है. Wave your hand, wave your hand, wave your hand. Then keep on waving, keep on waving. Video recording. For details, visit on www.bvrs.org or reach us on our helpline 844-844-8720.